Assalamualaikum, ladies and gentlemen. My name is Jahanjeev Khan. Kluchit Take Away. ये वो शो है जिसमें आपको पता चलेगा कि जो खाना घर पर बना के खाते हैं उसका क्या हाल है, वहां बैठे खाने में और घर पे खाने में क्या फर्क है। हम हर एक एपिसोड में एक नई जगह के टेक अवे फूड मंगाया करें, कहीं जगह से पिक भी करना पड़ेगा, कहीं से डिलीवरी भी करेंगे और उस फूड को आपके सामने किसी टेबल पर खोल के आपको बताया जाएगा इसके अंदर है क्या। हो सकता है कहीं को खा चुके हुए, हो सकता है कहीं को खाएंगे मेरे कहने के बाद। सो इज द शो क्लचिट टेक अवे। आपने बहुत सारे चाइनीज रेस्टोरेंट्स चाइनीज टेक अवे ट्राई किए, आज हम जिसका टेस्ट करने लगे हैं, जिसको हम इस टेबल पे खोल के चेक करने लगे हैं, वो इट्स ऑन यू चाइनीज पांडा एक्सप्रेस। There you go. So let's see ki what they have delivered for us. Abhi bari hai, nice presented. I like the panda on it, by the way. Reminds me of Kluching. सबसे पहले हम ट्राई करेंगे चिकन चॉप। फॉक्स अच्छा, एक चीज मैं बताता चलूं, आप कैमरे के सिर्फ हैं, मैं सिर्फ हूँ, खाना मेरे हाथ में, तबक खुला हुआ है। आई कैन टेल यू एकदम जो है ना, इसमें से बहुत स्ट्रॉन्ग स्प्रिंग अनियन की एकदम स्मेल आती है, जो फॉर फ्यू कुछ लोगों के लिए शायद हो सकता है बहुत इंटरेस्टिंग, फॉर मी इट्स नॉट दैट Dicing at all, it's a little bit of, but again it's Chinese. There'll be a lot many sauces in it, no sauce in it, different no sauce for me. And what I'm gonna have with this chicken chow mein is beef, chili, dry, for instance, pehle nazar mein jab aap usko order karo, jab mangaoge, the brand has taking terminology dry to its limit. It is actually very dry. Not that this is not the normal Pakistani Chinese name. We have some many, but keep it dry. Glazed up, dry. No one ever did it. No expressions, I'll tell you what. The chow mein is good, seriously. It's not that this is our most Chinese if you order it, just like a takeaway. Chow mein is a certain smell aa rahi hai. I failed to understand. Maine itne chote se career mein kabhi bhi nahi samajh sakta ki jab aapko Chinese takeaway deliver hota hai, to chow mein se kaun si smell aati hai? But this doesn't have that nasty smell. Iske bade wo limited sub up some joke but a mellow sub flavor. It doesn't have that strong saucy flavor to it. Salt level bilkul perfect hai. Spice level thoda sa downside hai, but yes, depends again on the people who want to have it. Noodles are done perfectly. There is no aage peeche kahin hua hai, just tell us pakana jo bas hai paka hua hai. Actually jise maine pehle kaha ki inhone baki बट ड्राई को फॉलो किया है, इट्स रियली ड्राई, नॉट दैट सॉस का फैक्टर इतना ज्यादा है। एंड लेट्स सी व्हिच स्टफ आई हैव रियली डन, वो सॉस ग्लेज है वो बड़ी मजे की है। ऑनेस्टली बहुत अच्छे से होम डिलीवरी चाइनीज कुजीन के अंदर एक गैप था, जैसे कि यू फुलफिल था दूसरे। जब हमने कोर्स अपना मंगवाया है उसमें एग फ्राइड राइस और साथ में ग्रेवी है कंग पाव चिकन। ट्राई बोला चीज सी थोड़े से चावल, एंड देन द ग्रेवी। वो ग्रेवी बाकी बहुत रही है, sour gravy, the right tanginess, crunchiness of peanuts is there. Mostly originally jo aapka
कंपोज चिकन होता है उसके अंदर नट्स होते हैं समटाइम्स कंपोज चिकन में जो ओरिजिनल रेसिपी है उसके अंदर नट्स होते हैं इन्होंने नट्स यूज किए हैं तो दे गॉट इट दिस इज द बेस्ट Nice combination by the way. Rice is nicely done, not that spicy, not that bland, some in the middle. The gravy with it goes perfectly fine, the taste balances out. After that, the different appearance with that, the crunchiness of the nuts, peanuts added, sweet and sour sort of gravy, while at the end. Chicken, again, I'm thoda sa, as a chance of the children would have much more, it's not this strong chance. Maybe for the extra diet, but then. जो इनके मेन्यू में इस चीज का नाम किया हुआ उन्होंने किया हुआ है कंपोजिशन ग्रेवी ग्रेवी के हिसाब से अगर देखोगे ये बिजनेस इसकी जो ग्रेवी है वो ठीक है बट ओरिजिनली चार्ज से इस टाइप की ड्राई नॉन ग्रेवी फ्लेवर वाइज आई गिव इट परफेक्ट 9 आउट ऑफ 10 क्वालिटी ऑफ फूड ये 8 आउट ऑफ 10 द ओवरऑल साइज पोर्शन साइज ये बहुत अच्छा साइज है सो फैमिली साइज 10 गुड फॉर अ किड्स आई थिंक इतना पोर्शन इन मंगोली का है ओवर एक्सपीरियंस ऑफ चाइनीज पांडा एक्सप्रेस यस आई सेड इट राइट चाइनीज पांडा एक्सप्रेस इज अमेजिंग स्ट्रॉन्गेस्ट डिस्ट्रिक्ट और लास्टली ये कि चाइनीज पांडा एक्सप्रेस वाले लोग अगर देख रहे हैं उसमें हुआ है उनकी सजेशन ये है कि इसको थोड़ा सा ग्रेवीनेस को आप रिड्यूस कर सकते हैं जो आपका बीफ ड्राई चिली है उसको थोड़ा सा ड्राइनेस को खत्म कर सकते हैं गुड बॉयल लिटिल बिट ऑफ ग्रेवी और अगर राइस और चाउमीन की बात है वेरी नाइसली डन गिव इट अप गुड वर्क थैंक यू एवरीवन यू आर वाचिंग जादुल खान एट क्लचिट टेक अवे एंड कीप क्लचिंग थैंक यू अस्सलाम वालेकुम